अंकल जी नमस्ते। मनीष कहाँ है? बेटा बाथरूम में घुसो हुआ आध घंटा थे। अरे अंकल जी, फिर तो वो पक्का मुट्ठी मार रहा होगा। क्या बोल रहा है तू? मैं बहुत अच्छी तरह से जानू हुआ है। तुम्हें ना यकीन तो देखो, अभी बात करवाऊँ कॉल पे बातें। अब के बहन को लौड़ा क्यों कॉल कर रहा है? कहा है बे भोसड़ी के? मैं ये पूछ रहा हूँ कि तू कहाँ है? बाथरूम में घुसा हुआ हूँ, मुट्ठी मार रहा हूँ। तेरे पापा यकीन नहीं कर रहे थे कि तू मुट्ठी मार रहा है। मैं यही बोल रहा था मुट्ठी मार रहा है। स्पीकर पे फोन है, बात कर लिया उनसे। आज तू बाहर लेकर के आ भोसड़ी के, तेरी गांड पे डंडा पेलूंगा। ऐसे मादर चोद दोस्त का ही है ना देवे भगवान। अब बाहर लेकर के बाप गाड़ मार लेगो मेरी।